मेरे से बिल्कुल भी नीचे देखना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन अभी पहले से बहुत ज़्यादा बेटर है। मैं पहले कुछ नहीं कर पा रही थी, लेकिन अभी ये है कि एक रोटी या 2 रोटी 3 रोटी बना सकती हूँ। पहले मेरे से एक रोटी भी नहीं बन सकती थी, अभी मेरे से बन पा रही है सर। अभी इधर प्रेस करना तो उतना ही पेन है और कम हुआ पहले से? सर यहाँ पर तो बिल्कुल नहीं है। हाँ हाँ। हल्का सा यहाँ पर है, बिल्कुल हल्का सा, जैसे लगता है किसी ने कुछ रखा था तो शायद थोड़ा प्रेशर पड़ा है। अच्छा, देख अभी ऐसा लगता है यहाँ पर ट्रिगर पॉइंट है, अभी हाँ प्रेस करना बस भी ये रहता ये है ये इसी पॉइंट ये पर। हाँ जी सर। नेक का मूवमेंट बेटर हुआ है पहले से? कोई और पेन तो नहीं है? नहीं सर। नीचे झुकाने में कोई पेन? नहीं। ओके। रोटेशन में कोई पेन साइड टू साइड में? नहीं। इधर? नहीं। नो पेन। हाँ तो अभी हम एडजस्टमेंट करेंगे फिर से आज, ठीक है? ओके सर। ब्रीदिंग 2 से 3, रिलैक्स, ब्रीदिंग आउट, इन आउट। हाँ बहुत हल्का है, मगर यहाँ पर इस इस साइड नहीं है, इधर इस साइड हाँ जी।